experiencing the discussion on the topic regarding hard connective tissue. So finally, we concluded that that specialized tissue type has come into existence in the given animal kingdom to assemble and form a system of support to exhibit a true living type of a skeleton system. So as per our course, we have to take up a human body with reference to understand the arrangement and alignment of skeleton system, that how it basically work. So let us begin the chapter. Like every topic, we will begin with an introductory lecture followed by discussing the whole topic under two categories: axial skeleton, where we are going to discuss regarding four consecutive components of exoskeleton. So these are the question oriented topic, hence I am mentioning, while you will go through your self study, you have to follow the chapter in the sequence. A day of you will have to give 15 minutes while you discuss regarding skull. Similarly, the next part which share the area of axial skeleton is next called vertebral column. Now the next question oriented topic of the chapter: question from skull, vertebral column, and finally ribs and sternum together representing the rib cage of the thoracic part. So these three components represents axial skeleton. Rest skull ke andar is the region of skull also occupy and accommodate two other bone sets. One is the hyoid bone, jo tongue bone hai wo, aur two set of ear ossicles. So un par hum baat jab karenge, skull ke andar hi discuss kar lenge. So this is the sequence of discussing regarding axial skeleton. Now followed by that, we will move on with appendicular skeleton, and that too represents the flanked bones, under which we are exclusively going to discuss limb bones followed by girdles. Pectoral girdle and pelvic girdle. Finally, the chapter is going to end while we discuss regarding, under the heading competitive window, we are going to exclusively discuss regarding joints and its types. But simply going through different stroke, in NCERTs it is being mentioned that all joints in the body, they act as fulcrum. So what does the fulcrum means, or as a fulcrum, what role the joints play for the skeleton system? That is going to be better dealt while we discuss the topic under different stroke. Leverage mechanism. And all joints as a fulcrum, they actually contribute in representing the three order lever which are present in our body,
एंड फैसिलिटेट डिफरेंट टाइप्स ऑफ डायरेक्शनल मूवमेंट. तो वो क्या है लिवरेज मैकेनिज्म हम देखेंगे. एंड फाइनली वी आर गोइंग टू एंड द चैप्टर विथ डिसऑर्डर्स ऑफ स्केलेटन. So through this synopsis, I do hope you will get a prime idea the how to go and conduct the chapter while you do your self-study or question-oriented discussion. इस portion से एक question आ जाए, ultimately एक question आना है पूरे chapter से, maximum at most दो. So what could be the variety either from the axial part, appendicular part या joints का एक question आ जाए. Finally leverage mechanism, ये तो एक higher side question level है जिसको टेक्निकली पूछा गया एग्जाम्पल के साथ, माइट बी आस्क, क्योंकि क्योंकि एनसीईआरटी में फेलक्रम शब्द मेंशनड है. चलिए लीस्ट चांस, लेकिन बस पढ़ा दिया जाएगा फाइनली डिसऑर्डर्स. तो पांच छह वैरायटी के क्वेश्चंस बनते हैं, क्वेश्चन मैक्सिमम दो ही आ सकते हैं. सो इज इट क्लियर, सिनॉप्सिस क्लियर है, शुड आई मूव अहेड नाउ. हेडिंग दीजिए इंट्रोडक्शन और दो लाइन लिखें, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स मेंशन कर दें, देन वी विल फॉलो द एक फ्लो चार्ट बनाऊंगा पूरा ह्यूमन स्केलेटन का, उसी फ्लो चार्ट के अकॉर्डिंगली हम पूरे चैप्टर को कंडक्ट करेंगे. राइट, स्टार्ट. इंट्रोडक्शन, गिव द हेडिंग इंट्रोडक्शन. लिखे स्केलेटन इज डिफाइंड एज अ system of support to act as framework. Skeleton is defined as a system of support skeleton is defined as system of support to act as framework to act as framework internally or externally for the organism's body. Skeleton is defined as a system of support to act as framework internally or externally in organism's body. Paragraph change karke likhe. Moreover, in animal kingdom, such a system is present with wide variety throughout. कंक्लूडिंग स्टेटमेंट है ये. एक्चुअली मैं आपको पहले ही बता चुका हूं फाइलम वाइज किस में क्या सिस्टम मौजूद है, बस उस एग्जांपल्स और उस फ्रेमअप को एक बार आप दिमाग में रिवाइज कर सके, इसलिए ये स्टेटमेंट है. क्योंकि मैं तो सीधा मुद्दे पे पहुंचूंगा कि ट्रू लिविंग एंडोस्केलेटन क्या होता है, और हमें तो रेफरेंस ऑफ ह्यूमन स्केलेटन पे पढ़ना है. तो आपने ऐसा लिखा पैराग्राफ चेंज करके, मोर ओवर इन एनिमल किंगडम सच अ सिस्टम एग्जिस्ट, है ना, In wide variety, right from porifera till chordates, exist in wide variety from porifera till chordates. Porifera से लेके chordates तक तो wide variety में ऐसा system of framework support सब में पाया जाता है, और अलग अलग तरीके से पाया जाता है. लिख लिया यहां तक सबने? बट स्ट्रिक्टली ट्रू एंड लिविंग एंडोस्केलेटन made up of hard connective tissue, hyphen देके bones and cartilages.
made up of hard connective tissue hyphen deke bones and cartilages exist among vertebrate subphylum of chordata exist among vertebrate subphylum ya vertebrata subphylum of chordates. फिर पैराग्राफ चेंज करके लिखे दस ह्यूमन एज अ ट्रू कॉर्डेट दस ह्यूमन बीइंग एज अ ट्रू कॉर्डेट है ना बिलोंगिंग टू क्लास ममेलिया बिलोंगिंग टू क्लास ममेलिया Does human being as a true chordate, eucordate या vertebrate जैसा कह लें belonging to class mammalia possess skeletal system made up of 206 bones and few cartilages. इन एन अडल्ट बॉडी ये भी मेंशन करना जरूरी है क्योंकि जस्ट बर्थ लेते हैं 6 महीने तक तो 300 से ऊपर बोन्स के पीसेस होते हैं धीरे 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 ऑसिफिकेशन और फर्दर चेंजेस और अलग अलग तरह के ट्रांसफॉर्मेशन में हड्डियां फ्यूज होके अल्टीमेटली रिड्यूस टू 206 और दिस इज अ नेचर ऑफ स्टडी जब भी हम बायोलॉजी में किसी भी ग्रुप और एनिमल प्रॉपर्टी को पढ़ते हैं हम उस ग्रुप में उस स्पीसीज में एनिमल के किसी भी फीचर को अडल्ट बॉडी के रेफरेंस में पढ़ते हैं है ना इन्फेंट और लोअर एंड लोअर एज में जाके नहीं पढ़ते हैं हमेशा अडल्ट बॉडी क्योंकि अल्टीमेटली एक स्पीसीज को रिप्रेजेंट करता हुआ ऑर्गेनिज्म अपना उसका एक लाइफ स्पैन होता है नाउ दीज आर द एट्रीब्यूट्स ऑफ बायोलॉजी एवरी ऑर्गेनिज्म एज अ स्पीसीज रिकॉग्नाइज्ड ऑन दिस अर्थ व्हेन आई स्टार्टेड द टिश्यू मैंने ये सब फंडामेंटल्स कुछ बताए थे आपको हम किसी भी लिविंग बींग की पहचान आंखों देखा अपेरेंटली तुरंत कैसे करते हैं एज अ स्पीसीज मतलब आपने तुरंत उसको एक स्पीसीज की तरह रिकॉग्नाइज क्यों किया क्योंकि उसके जो शरीर के आंखों देखा कैरेक्टर्स हैं वो कैरेक्टर्स उसकी स्पेसिफिक और उसकी तरह और भी दो चार मेंबर्स नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स सम ऑफ ऑल दिस इंडिविजुअल्स आर कॉल्ड पॉपुलेशन एंड पॉपुलेशन इज ऑलवेज ऑफ अ स्पीसीज एंड स्पीसीज कैन हैव मोर देन वन तो ये जो फंडामेंटल्स है इकोलॉजी के ये बात कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस माइंड में रहना चाहिए तो मैं जो कंक्लूड करना चाह रहा हूं बात The moment you recognize any organism as a species, उसके कुछ characters के साथ और उन्हीं characters में बहुत सारी बातें आती हैं जिसमें systems की बातें आती हैं ये feature वो feature तो point to be noted अभी अभी आपने human being के लिखा और किसी भी species की जो भी fundamental discussions होते हैं key features जिसे हम कहते हैं taxonomically recognize identification के लिए हमेशा adult character को consider किया जाता है क्योंकि दे आर मेनी सच प्रॉपर्टीज एंड और कैरेक्टर्स ऑफ द बॉडी विच मे चेंज फ्रॉम टाइम टू टाइम है ना विथ सम एक्सेप्शंस इसलिए पढ़ने का तरीका ये होता है रेफरेंस ऑर्थोडॉक्स कट्टर रूप से हम हमेशा अडल्ट कैरेक्टर को लेके चलते हैं तो अभी अभी ह्यूमन स्केलेटन के बारे में जिस तरह का फैक्ट और फिगर आपके सामने आया और एनसीईआरटी भी इसी तरह से शुरू होता है इस चैप्टर का कि द होल ह्यूमन स्केलेटन रिकॉग्नाइज ह्यूमन बींग होमो सेपियंस सेपियंस मॉडर्न मैन presently on earth representing a monotypic species kyunki uska aur koi species nahi hota single species homo sapiens sapiens fir to races hote hain nasl hote hain to throughout duniya ke kisi bhi aap biogeographical area mein ek insaan ko uthate hain uske jo human features hai unme ek hai maujood hona skeleton system aur wo skeleton system kisi bhi human being ka as a human species हमेशा अडल्ट बॉडी में कितने हड्डियों से और कुछ कार्टिलेजेस से बने होते हैं क्योंकि वी आर डीलिंग अल्टीमेटली द सिस्टम ऑफ सपोर्ट यहां तक सबने लिख लिया है ना हेडिंग दीजिए कैरेक्टरिस्टिक्स कुछ और एक्सक्लूसिव बातें जो चैप्टर में डिस्क्रीट इधर उधर तितर बितर करके लिखा हुआ है उनको असेंबल करके ह्यूमन स्केलेटन के लिए बातें लागू होता है मतलब एक बार आप याद करने के लिए फिर उन बातों को साबित करने के लिए शुरू होगा एक्सियल अपेंडिकुलर
हर चैप्टर का एक कोड ऑफ कंडक्ट है, पहले दिन से ही उसको फॉलो करके आप दिमाग में फ्रेम अप कर लेंगे, आखिरी में रिवीजन करते समय, असेंबल करते समय कभी नहीं दिक्कत आएगी आपको। लेट अस कंटिन्यू। आपने हेडिंग दिया कैरेक्टरिस्टिक, लिखे हैं स्केलेटन सिस्टम इज एन ऑर्गेनाइज्ड skeleton system is an organized hard connective tissue. Agla point, human skeleton is made up of 206 organ. Human skeleton is made up of 206 organ, comma, where each piece of a bone is an organ. Human skeleton is made up of 206 organs, comma, where each piece of bone is an organ. Next point, the main framework of human skeleton is aligned by bones. The main framework of skeleton is aligned by bones. क्योंकि दोनों चीजें मौजूद है, लेकिन main alignment कौन करता है? Bones. Whereas those few cartilages the main alignment, the main framework of skeleton is aligned by bones, whereas those few cartilages are found as cushion like attachment whereas those few cartilages are found as cushion like attachments in between the bone joint to offer resilience. Underline kariyega is word ko. Whereas those few cartilages found as cushion like attachments in between the bone joints offer resilience. Underline करें इस वर्ड को, resilience. ब्रैकेट में लिखिएगा टू absorb शॉक oblique कंप्रेशन. रेजिलियंस शब्द का मतलब होता है कोई भी शरीर का एक ऐसा स्ट्रक्चर जो कि किसी भी तरह के झटके या दबाव को बर्दाश्त कर सके, है ना, रबर लाइक, है ना, रिबाउंड कर सके. जैसे रबर दबता है और मौका मिलता है उस पे से प्रेशर हट गया तो वो रिबाउंड करके अपने ओरिजिनल शेप में आता है. तो कार्टिलेजेस को डिजाइन ही इसलिए किया है. तो ऐसा बोल के और ये लिखवाते हुए मैंने एनसीईआरटी के उस लाइन को साबित किया है, हार्ड है लेकिन प्लायबल है, हार्ड है लेकिन. तो लास्ट डे आपने एक लिस्टिंग तैयार किया था, कार्टिलेज एंड बोन्स, वो तो हम देख चुके हैं, वो हिस्टोलॉजिकल स्टडी था. आज शुरू हो रहा है सिस्टम स्टडी. आज हम एक्सपीरियंस करेंगे कैसे हड्डी कार्टिलेज आपस में मिलके फिजियोलॉजिकली शरीर को तैयार करते हैं टू एग्जीक्यूट एंड एलोकेट डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीनिंगफुल मूवमेंट्स. और फाइनली चैप्टर के एंड तक वो सब साबित हो जाएगा जब हम लेवरेज मैकेनिज्म में देखेंगे कि कैसे भी दो हड्डियां आपस में पूरी तरह फिक्स्ड होके हल्का सा सम डिग्री ऑफ मूवमेंट या ग्रेट, एक होता है ना ग्रेट डिग्री ऑफ हाई मोबिलिटी, सिनोवियल जॉइंट, परफेक्ट जॉइंट बनाते हुए बॉडी को फेलक्रम अवेलेबल कराते हैं और तब जाके हर तरह के मूवमेंट्स होते हैं. यस मूवमेंट, नो मूवमेंट, टॉर्शन, ग्लाइडिंग, स्लाइडिंग, ठीक है ना, हिंज मूवमेंट, अलग अलग तरह के जो मूवमेंट्स हैं और कहीं ना कहीं वहां लिवरेज बनता है शरीर में. तो वट एवर, सो दैट्स द बायो मैकेनिक्स. यानी यहां भले मैंने लिखा है लिवरेज मैकेनिज्म, लेकिन आगे चल के जब मैं पढ़ा रहा हूंगा एक्चुअली हेडिंग दूंगा बायो मैकेनिक्स ऑफ बॉडी स्केलेटन. ओके, सो
अभी अभी आपने जो लिखा कि ह्यूमन स्केलेटन की जो कैरेक्टरिस्टिक्स में कार्टिलेज और बोन का रोल समझ में आया कि एक फोर्स ट्विस्टिंग फोर्स को झेलता है, सपोर्ट देता है, मेन अलाइनमेंट बनाता है, लेकिन जब वो काम करे उसके चलते हुए जो थोड़े मोड़े जो अलग अलग अनडायरेक्शनल झटके शॉक और दबाव स्केलेटन सिस्टम पर पड़ सकता है अनड्यू अनजाने में नोइंगली अनोइंगली, उनको कौन बर्दाश्त करेगा। थैंक्स टू दोस पैड लाइक कुशन लाइक गद्दे जैसे बीच में भरे रहते हैं और रेजिलियंस देते हैं शरीर को। क्या देते हैं, लिख लिया यहां तक सबने। नेक्स्ट पॉइंट, द होल ह्यूमन स्केलेटन इज एनाटॉमिकली अलाइंड इन टू पार्ट्स। द होल ह्यूमन स्केलेटन इज एनाटॉमिकली अलाइंड इन टू पार्ट्स, एक्सियल स्केलेटन, नंबर टू एपेंडिकुलर। The whole human skeleton is anatomically aligned in two parts, axial skeleton, number two appendicular skeleton। जहां आपने axial skeleton लिखा है उसके आगे ब्रैकेट में लिखिएगा 80 bones, 206 में से 80 हड्डियां जो है, या 86 लिखिएगा rather, 86। लिख लिया है ना, एक्सियल स्केलेटन जहां लिखा है आपने उसके आगे हाइफन देके ब्रैकेट में कितना लिखेंगे, 86 बोन्स, 206 में से 86 हड्डियां आपस में असेंबल होके स्केलेटन सिस्टम का मिड लॉन्जिट्यूडनल एक्सिस वाली पोजीशन को ऑक्यूपाई करते हुए एक्सियल स्केलेटन बनाते हैं। और एपेंडिकुलर के आगे लिखेंगे 120, कितना लिखेंगे 120 बोन्स। यहां तक सबने लिखा। नेक्स्ट पॉइंट, इन ह्यूमन स्केलेटन देयर आर 34 अनपेयर्ड बोन्स। इन ह्यूमन स्केलेटन देयर आर 34 अनपेयर्ड बोन्स वेर एज 86 पेयर्ड बोन्स। The human skeleton has evolved to adapt for. The human skeleton has evolved to adapt for erect posture and bipedal locomotion. The complete human skeleton has evolved to adapt for erect posture and bipedal locomotion। आगे चल के जब एक लेवल तक पढ़ा चुका हूंगा तब मैं मेल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है स्केलेटन के, फीमेल के क्या है, फिर डिफरेंसेस कहां, सिमिलैरिटी कहां पर, डिफरेंसेस, क्वेश्चन पैटर्न क्या होगा, अल्टीमेटली ऐसा ही रहेगा। आ रहा है सबको समझ में, अभी तो एक जनरल बातें चल रही हैं। आई रिपीट द सेंटेंस व्हाट आई हैव मेंशन्ड इन लास्ट, द होल ह्यूमन कंप्लीट स्केलेटन हैज इवॉल्व्ड, जो बना है इवोल्यूशन में, हैज इवॉल्व्ड फॉर अडैप्टिंग इरेक्ट पोस्चर एंड बाइपेडल लोकोमोशन। लिखा सबने यहां तक। लास्ट स्टेटमेंट ऐसा लिखें, The center of gravity of the complete human skeleton, the center of gravity of complete human skeleton is confined to vertebral column, which is acquired by curvatures, which is acquired by curvatures। ये बहुत ही significant statement है, assertion reasons में ये बात पूछा जाता है। If you go through any book, you will find such question in the assertion reason। कि पूरे शरीर में जो ठीक है framework है, लेकिन ultimately हर हड्डी जो है
पूरा सपोर्ट, एक एक ऑर्गन को प्रोटेक्शन और सपोर्ट अलाइनमेंट जो देते हैं, लेकिन सारी हड्डियां अल्टीमेटली खुद किस पूरे स्केलेटन में किस हड्डी पर सपोर्ट लेते हैं, है ना, बाय मेंटेनिंग द सेंटर ऑफ ग्रेविटी। आंसर है वर्टिब्रल कॉलम। और खुद वर्टिब्रल कॉलम इस काम को अंजाम देता है बाय अटेनिंग एंड एक्वायरिंग फोर कर्वेचर्स। कितने कर्वेचर्स होते हैं वो बाद में बात करेंगे, क्योंकि जब हम बर्थ लेते हैं तब हमारे पूरे स्केलेटन में वर्टिब्रल कॉलम में केवल दो ही कर्वेचर होते हैं। कितने कर्वेचर होते हैं? दो, सीधा थोरैसिक और सैक्रल। लेकिन जैसे जैसे बच्चा टॉडलिंग करना, घुटने के बल चलना शुरू होता है, खड़ा होता है ना, दबाव पड़ता है ना, और छह महीने के पहले पहले यानी तीन महीना क्रॉस होता है, सबसे पहला कर्वेचर आता है गर्दन का, सर्वाइकल। दो तीन महीने तक बच्चे के गर्दन पकड़ के ऐसे यस और नो, कांट बी लेफ्ट, कि यूं यूं कर रहे हो और ऐसा करके यूं अंदर, मतलब हर चीज, मैंने कहा ना दिस इज इंजीनियरिंग, नेचुरल इंजीनियरिंग। हर चीज का कारण है कि कब क्या चीज बनेगा, कैसे बनेगा, ट्रांसफॉर्मेशन समय के साथ उसमें चेंजेस आएंगे। तो पॉइंट टू बी नोटेड, अभी अभी आपने जो लास्ट स्टेटमेंट लिखा कि सबसे खास बात है जो अभी कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी मेंटेन होगा तभी इरेक्ट पोस्चर आ पाएगा, इरेक्ट पोस्चर आएगा तभी बायपेडल, हर बात का रिलेशन है। तो वॉट एवर सो, और भी ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन एरिया वाइज हम डिस्कस करेंगे और वही इस चैप्टर के क्वेश्चन नेचर बनते हैं। और फाइनली इस चैप्टर में एट द एंड ऑफ द डे व्हेन यू गो थ्रू और जब खत्म होगा, वन थिंग यू रिमेंबर, you have to ultimately recognize 206 bones, each bone by their name, clear? और हर हड्डी किस हड्डी के साथ कब कैसे alignment है, ऊपर नीचे आगे पीछे, मतलब distal end, terminal end, terminal ends का भी ऊपरी हिस्सा, proximal की distal, ऐसे words का use होगा। और वो फिर आपस में जब alignment करते हैं उसको joints कहते हैं। तो finally बॉडी में कितने तरह के जॉइंट्स हैं और वो किस किस कैटेगरी में फॉल करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ डायरेक्शनल मूवमेंट, वेदर नो मूवमेंट अलाउड फिक्स्ड जॉइंट, लिटिल स्लाइट मूवमेंट अलाउड कार्टिलेजिनस जॉइंट, या फिर परफेक्ट जॉइंट हाईली मोबाइल एरिया, चाहे वो यूनिडायरेक्शनल हो, बाई डायरेक्शनल हो या मल्टी डायरेक्शनल हो, कॉल्ड सिनोवियल जॉइंट। इस बात को हमें यहां साबित करना है इस चैप्टर में, दैट्स द नेचर ऑफ द चैप्टर। तो लेट्स बिगिन। जैसा कि आपने कैरेक्टरिस्टिक्स लिखा और पैराग्राफ चेंज करके लिखे, द कंप्लीट स्केलेटन ऑफ ह्यूमन ऑफर फॉलोइंग सिग्निफिकेंट फंक्शंस फॉर द बॉडी, है ना, एक लिस्ट लिखवा दे रहा हूं। कभी कभी यही क्वेश्चन बन जाता है एक फंडामेंटल, कि पूरा स्केलेटन सिस्टम, है ना, द कंप्लीट ह्यूमन स्केलेटन ऑफर फॉलोइंग सिग्निफिकेंट फंक्शंस फॉर द बॉडी। The complete human skeleton together offer following significant functions for the body. Definition wise तो वही पहला शब्द वही आता है, support system, protection, ये तो हर कोई जानता है, उसकी उसकी तो definition, skeleton मतलब ही एक ढांचा बनाने वाला supportive system, किसी भी organism का body का, वो चाहे अंदर से हो तो endoskeleton, बाहर से होगा तो exo, और necessarily सारे exoskeleton, ये कंपेयर मैं पहले ही करा चुका हूं, पूरे एनिमल किंगडम में एक्सोस्केलेटन इज कॉमन एंड डेफिनेटली नॉन लिविंग टाइप, चाहे वो कैल्शियम कार्बोनेट से बने, किसी प्रोटीन, किसी सिलिका कंपाउंड डिपोजिशंस, व्हाटएवर सो, एंडोस्केलेटन लिविंग भी हो सकता है, नॉन लिविंग, ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक। और एट लास्ट थ्रू आउट एनिमल किंगडम द सर्वे रिपोर्ट सेज स्केलेटन सिस्टम तो सबके पास ही है मोर और लेस, क्योंकि सबको किसी ना किसी तरह से अपने गिवन हैबिटेट, वो अच्छा है, बुरा है, प्रिमिटिव है, सपोर्टिव है, कंड्यूसिव है, फेवरेबल अनफेवरेबल, जिस तरह के भी शब्दों से एक्सप्लेन करो किसी की भी हैबिटेट को, सबको अपने गिवन हैबिटेट में जीना है। नेचर ने अगर इकोसिस्टम में उसको वो हैबिटेट दिया है तो कुछ सोच समझ के उसी लिमिटेशंस और उन चीजों को ध्यान में रख के उनको उस तरह के एट्रीब्यूट्स भी दिए होंगे, और उन एट्रीब्यूट्स में एक एट्रीब्यूट है शरीर का ढांचा, फ्रेमवर्क, तो सबके पास है। इवन जिसके पास कुछ नहीं है उसके पास वो खुद अपने शरीर के सिलोमिक फ्लूइड को कुछ इस तरह से समय समय पर असेंबल करके अंदरूनी एक हाइड्रोलिक प्रेशर जनरेट कर सकता है। इंडीड वी हैव एक्सपीरियंस्ड, मैंने एक टर्म सिर्फ इंट्रोड्यूस किया था, हाइड्रोलिक स्केलेटन। टैक्सोनॉमी एनालिडा पढ़ते हुए अर्थवर्म के एग्जाम्पल के साथ हम देखेंगे व्हाट डू यू मीन बाय हाइड्रोलिक स्केलेटन, बहुत ही खास, और उस तरह से वो एक लोकोमोशन एग्जिबिट करता है। ये एम्स के क्वेश्चन होते हैं, थिनिंग थिकनिंग प्रोसेस,
जिसमें जिसमें सो कॉल्ड एनालिडा जिसका फीच सॉरी एनालिडा में जो ओलिगोचीटा मेंबर यानी अर्थवॉर्म है, अर्थवॉर्म के शरीर में खास लोकोमोटरी ऑर्गन होते हैं सीटे। क्या होते हैं सीटे? उनके लिए वैसा ही है जैसा हमारा पैर। पैर तो लोकोमोटरी ऑर्गन है जो एंकोरेज देता है, जब हम चलना चालू करेंगे तो सरफेस के साथ अटैच करके पकड़ बनाने में हेल्प करता है। लेकिन खुद पैर जो उठा बॉडी पार्ट एक इनहेरेंट फोर्स से, तो वो फोर्स किसने दिया? मसल ने। तो लेग इज अ लोकोमोटरी ऑर्गन, लेकिन अल्टीमेटली मूवमेंट जो हुआ वो तो मसल की वजह से हुआ, एंड मसल इज वॉट फॉर फोर्स। तो वैसे ही सीटे से तो वो अपना पकड़ बनाता है, क्योंकि उसका पूरा शरीर ही कैसा होता है? चिपचिपा, म्यूसलिजिनस, पानी में रह के बाहर निकलता है, पूरे सरफेस से क्यूटेनियस रेस्पिरेशन करता है, एक होल से निकलकर गड्ढे से दूसरे गड्ढे तक जाने तक, है ना, वो चाहेगा कि उसके आसपास एनवायरमेंट कैसा हो, सूदिंग, वेट, मॉइस्ट। तो जल्दी जल्दी वो चलते समय उसका शरीर तो चिकना होता है, बिल्कुल लुब्रिकेटिंग। ऐसे करके तो वो ऐसे ऐसे करके एक ही जगह यूं करता रह जाएगा जिंदगी भर। अरे कुछ आया समझ में? तो उनको फोर्स वो ले रहा है अंदर के अपने हाइड्रोलिक स्केलेटन से, और उससे जो फोर्स उसको मिलता है हर बार वो शरीर को जो आगे बढ़ाता है, तो आगे ही बढ़े इसके लिए एंकोरेज सीटे देते हैं। कौन देते हैं? सीटे। आ रहा है समझ में? आप ऐसे होल्ड किया, पकड़ बन गया, देन यू रेज योर बॉडी, फिर अगला हाथ उठाते हैं, दैट्स योर वे ऑफ मूविंग, लोकोमोशन। यू आर परफॉर्मिंग अ क्लाइंबिंग एक्शन। कौन सा एक्शन? जबकि वो आपका डे टू डे लोकोमोशन नहीं है। ह्यूमन आर नोन फॉर देयर वॉकिंग। व्हाट इज अवर लोकोमोशन? नॉर्मल वॉकिंग। वो तो कंडीशनली सिचुएशन वाइज रिएक्शन में हम दौड़ना चालू करते हैं, लीप करते हैं, दीज आर कंडीशनल मूवमेंट्स ऑफ अवर बॉडी, यस और नो? इन जनरल वी आर कैरेक्टराइज्ड बाय विच लोकोमोशन? वॉकिंग। सबको आ रही मेरी बात समझ में? तो कुछ फंडामेंटल्स है। तो वॉट एवर सो ऑल सच मूवमेंट्स नीड सपोर्ट, सपोर्ट ऑफर्स डायरेक्शन, एंड दैट डायरेक्शन इज अचीव्ड मीनिंगफुली व्हेन स्केलेटन सिस्टम असेंबल इन फॉर्म ऑफ स्केलेटन विद द हेल्प ऑफ जॉइंट्स। ये तो हर कोई जानता, दीज आर द बेसिक फंक्शन। बट मैंने फिर अलग से क्यों ऐसा लिखवाया है कि द कंप्लीट स्केलेटन एज अ होल परफॉर्म सम गिवन फॉलोइंग सिग्निफिकेंट फंक्शंस फॉर द बॉडी, ऐसा आपने लिखा, पॉइंट वाइज लिखे, है ना, सपोर्टिव, ऐसा पॉइंट वाइज लिखते जाए, सपोर्टिव सिस्टम, इट इज अ सपोर्टिव सिस्टम। अगला पॉइंट, इट इज अ फ्रेमवर्क फॉर द बॉडी। इट इज अ सपोर्टिव सिस्टम, इट इज एक्ट एज अ फ्रेमवर्क ऑफ द बॉडी। तीसरा पॉइंट, ऑफर प्रोटेक्शन टू द सॉफ्ट एंड डेलिकेट ऑर्गन्स। ये तीन पॉइंट तक तो कोई खास अट्रैक्टिंग बात नहीं आया, क्योंकि ये तो पता ही है, इन तीन चीजों के लिए स्केलेटन सिस्टम मेनली बना है। लेकिन नेचर का नियम है, किसी भी सिस्टम से सिर्फ एक काम नहीं, बहुत सारे काम लिए जाते हैं। नो सिस्टम इज परफेक्ट टू परफॉर्म अ सिंगल फंक्शन 100% इफेक्टिवली। पूरे शरीर का प्रोटेक्शन और कवरिंग सिर्फ इनके हाथों नहीं दिया गया है, इसके बाद भी अलग अलग लेयर्स होते हैं सॉफ्ट डेलिकेट ऑर्गन के पास, यस और नो? किसी के पास कैप्सूल है, किसी के पास प्ल्यूरा है। लंग्स का कवरिंग क्या होता है? प्ल्यूरा। हार्ट का कवरिंग क्या होता है? पेरिकार्डियम। और वो सब तो एपिथीलियम और कनेक्टिव टिश्यू से फ्यूज होके बनते हैं वो सारे मेम्ब्रेन्स। और उसके बाद भी नेचर को इससे भी जो है आराम नहीं मिला, उसने फिर क्या कहा, आई कांट टेक रिस्क, क्योंकि इंसान का कोई भरोसा नहीं है कब का इस तरह का वो हरकतें करें। द बॉडी इज सब्जेक्ट टू विच टाइप ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ टॉर्शंस, यू नेवर नो, नोइंगली अनोइंगली। हेंस नेचर हैज एफर्ट एंड गिव अरेंजमेंट विथ व्हाट, फैटी लेयर। हर ऑर्गन के चारों तरफ एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू का एक फैट लेयर होता ही है, टू ऑफर दैट कुशन इफेक्ट, टू ऑफर दैट। इतना कुछ होने के बाद भी सारे ऑर्गन्स को एक डिग्निफाइड स्पेसिफाइड जगह दी गई है, जिसको सिलोमिक स्पेस कहते हैं। क्या कहते हैं? कि तुम आप अपनी जगह में रहो, उससे हिलोगे नहीं, यहीं रह के तुम्हें अपना काम करना है। एंड दैट स्टडी व्हाट वी कॉल ऑलवेज एनाटॉमी, उसी को क्या कहते हैं? जैसे ही आप एनसीईआरटी बुक उठाते हैं, किसी भी सिस्टम के ऑर्गन या किसी एरिया का डिस्कशन शुरू होता है, तुरंत पहले ही लिखा रहता है दिस फलाना ऑर्गन इन अ पेयर सिंगल एंड सो ऑन सो इज लोकेटेड इन फलाना रीजन ऑफ द बॉडी। अरे यस और नो? फलाना कोई रीजन नहीं होता, ये मैंने बोला मतलब। अरे सबको आ रहा है समझ में? ब्ला ब्ला रीजन मतलब एक्स वाई जेड, थोरासिक रीजन, पेल्विक, अपर एब्डोमेन, लोअर एब्डोमेन,
है ना, वेंट्रल एरिया, डोर्सल, रेफरेंस लिए जाते हैं. सेजिटल सेक्शन मतलब किसी भी व्यक्ति को ऐसे लॉन्जिट्यूडल सेक्शन में ऐसे काट दे, तब कैसा दे, दैट्स द सेजिटल सेक्शन. ठीक है ना. लॉन्जिट्यूडनल सेक्शन कैसा होता है, ऐसे सीधे में ऐसा कट हो जाए, अभी इसे इंसान की सिमेट्री में ऐसा, दिस इज द लॉन्जिट्यूडनल. लेकिन ऐसे साइड बाई रख के ऐसे काट दे, बोलने के लिए तो है, लेकिन दैट्स कॉल्ड सेजिटल सेक्शन. क्या कहते हैं, ठीक है, रेस्ट ट्रांसवर्स. तो आने वाले दिनों में काफी बार ये सब शब्द इस्तेमाल होंगे और आपको मैं बार बार बीच बीच में क्लियर करता रहता हूँ. ओके नाउ, अभी अभी जैसा आपने लिखा कि ये तीन फंक्शंस तो सबको पता है, फोर्थ अब अट्रैक्टिंग पॉइंट शुरू होंगे. स्केलेटन सिस्टम पार्टिसिपेट इन ब्रीदिंग मूवमेंट्स. Skeleton system participate in breathing movements. Skeleton system help out in hearing mechanism. ये साबित कर दूंगा मैं, ये तो अभी आप लिखते जाओ कि आपके दिमाग में कहीं ना कहीं रिविजन करते समय याद रहना चाहिए कि हाँ ये बात सही है. आई रिपीट, आपने ऐसा लिखा कि skeleton system participate in breathing movement. Skeleton system help out in साउंड, सॉरी, इन हियरिंग मैकेनिज्म. अगला स्टेटमेंट, कॉम्पोनेंट्स ऑफ स्केलेटन पार्टिसिपेट इन साउंड प्रोडक्शन. याद करिए, लैरिंग्स पूरा कार्टिलेज का बना है, और अभी अभी थोड़ी देर पहले फ्यू कार्टिलेजेस की बात हो रही थी. ब्रीदिंग मूवमेंट आपको आई गया समझ में, साउंड प्रोडक्शन, लैरिंग, साउंड बॉक्स, और हियरिंग मैकेनिज्म, ईयर और साइकल्स, लिखा सबने. फिर लिखे, सम बोन्स ऑफ स्केलेटन हेल्प टू एकोमोडेट, सम बोन्स ऑफ स्केलेटन सिस्टम हेल्प टू एकोमोडेट. हीमोपोएटिक टिश्यू, हीमोपोएटिक टिश्यू, हाइफन देके बोन मैरो. सम बोन्स ऑफ स्केलेटन सिस्टम हेल्प टू एकोमोडेट हीमोपोएटिक टिश्यू हाइफन देके बोन मैरो. स्केलेटन सिस्टम ऑफर्स फैट स्टोरेज एज वेल एज मिनरल डिपोजिशन रिजर्वायर फॉर द बॉडी. Fat storage and mineral deposition reservoir for the body. I repeat, skeleton system act as a fat storage and mineral deposition reservoir of the body. Next or last point. Skeleton system assist to conduct gestation. Skeleton system assist to conduct gestation as well as accomplish the act of parturition. आखिरी के तीन स्टेटमेंट ऐसे थे, द होल स्केलेटन, सम बोन्स ऑफ स्केलेटन हेल्प्स टू एकोमोडेट द हीमोपोएटिक टिश्यू हाइफन देके बोन मैरो. उसके बाद आपने लिखा, द होल स्केलेटन एक्ट एज अ फैट स्टोरेज एज वेल एज मिनरल डिपोजिशन रिजर्वायर फॉर द बॉडी. और अभी अभी आपने स्टेटमेंट लिखा, द स्केलेटन असिस्ट टू कंडक्ट जेस्टेशन, असिस्ट टू कंडक्ट gestation as well as accomplish kis kaam ko khatam karne mein act of parturition. To characteristics followed by ye functions, ye all over ab ye skeleton system ultimately among human body whether male ya female sabko consider karke jo ek general functions likhwaye gaye hain hai na, at last we would like to go through ki how to study skeleton system. So let's begin. Thank you.
Axial skeleton occupying the part of skeleton occupying mid axis of body symmetry, made up of articulation of 86 bones. थोड़ा सा स्पीड अप के साथ पढ़ाऊं तो तीसरे क्लास में चैप्टर खत्म हो जाए, लेकिन मैं चाहूंगा कि वन टच चैप्टर है और आज के बाद इसको रिवीजन की जरूरत ना पड़े, इसलिए आई विल लिटिल बिट मूव स्लोली एंड मेक यू टू लर्न बाय हार्ट पूरे बोन्स के नाम, नंबर, एरिया बिल्कुल आज ही के आज याद हो जाना चाहिए। इसके बाद दोबारा इसको ना ऐसा टच ना करना पड़े, भले ही थोड़ा आज समय लग जाए, है ना। कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं, मैं बताते जाऊंगा बीच में, कुछ चैप्टर्स है कि आई विल गो लिटिल बिट फास्ट बट नथिंग टू वरी, द रीजन इज वो सारे कॉन्सेप्ट्स बार बार रेसिप्रोकेट होंगे आने वाले दिनों में, तो कहीं ना कहीं रिविजन होता रहेगा। ये एक अपने आप में इंडिपेंडेंट चैप्टर है, आज के बाद इसके बारे में किसी और चैप्टर में रेफरेंस लेने की जरूरत नहीं, ये अपने आप में एक ऑथेंटिक और इंडिविजुअल चैप्टर है। अपने इसके इंडिविजुअल क्वेश्चन पैटर्न, वॉट आर दोज बोन्स, वो पिछले दो क्लास से हमने एक्सपीरियंस किया, वी स्टार्टेड ऑन थर्सडे और देखा आपने उसके बारे में कि बोन्स और कार्टिलेजेस, लेकिन अब वो दिन आ गया है कि उनसे ही बनता हुआ उस स्पेशलाइज कनेक्टिव टिश्यू से जो स्केलेटन सिस्टम ऑर्गेनाइज होता है, क्यों कैसे वगैरह और सारी बातें, फाइनली उसका एक हिस्सा आज शुरू हो रहा है, एक्सियल स्केलेटन। एंड सिंस दैट एक्सियल स्केलेटन हैज गॉट इट्स कॉम्पोनेंट्स, स्कल, हालांकि सिनॉप्सिस में मैंने तीन हेडिंग्स लिखवाए थे, लेकिन यहां मैं रिब्स और स्टर्नम को सेपरेट कर दे रहा हूं। हालांकि यहां पर दो लाइन और हो सकते हैं, ईयर ऑसाइकल्स एंड हायर्ड बोन, टंग बोन, लेकिन वो स्कल रीजन के अंदर होता है, इंक्लूजन्स में पढ़ा दूंगा मैं, ठीक है। तो फिलहाल 86 बोन्स का डिस्ट्रीब्यूशन देखिए, पहले तो स्कल रीजन के अकॉर्डिंगली स्पेसिफिकली मैं लिखवाते समय लिटरेचर बता दूंगा कि कब 29 बोलना है और 22 क्यों आंसर होगा, दोनों में क्या डिफरेंस है, लेकिन फिलहाल अभी 86 की मुझे यहां पर एक सम अप एडिशन रखना है। क्लियर, 12 पेयर्स, 2 × 12 पेयर्ड है ना, 1। नाउ इफ यू एड अप दैट टर्न्स आउट इनटू 86। ये ह्यूमन बॉडी का हेड रीजन शेयर करता है, ये पूरा ट्रंक जो कि नेक से स्टार्ट होते हुए लंबर रीजन तक जाता है, वर्टिब्रल कॉलम, सैक्रम, ट्रंक कहते हैं। रिब्स के लिए गौर करिएगा, मैं थोरैक्स वर्ड यूज करूंगा, क्या यूज करूंगा वर्ड, थोरैक्स, इतने से वाले हिस्से में,
ठीक है ना, दिस टू बोथ इंक्लूडिंग थोरैक्स रीजन ऑक्यूपाई करता है, और तब जाके एनाटॉमिकली बनता है तो आज ही हम साबित कर देंगे इस चैप्टर में कि रिब केज क्या होता है, वो कैसे डिजाइन अप होता है और एनाटॉमिकली एयर टाइट चैम्बर बनता है, क्या बनता है, जहां वो डिस्कस करेंगे वहीं कॉम्पिटिटिव विंडो बना के रेफर टू रेस्पिरेटरी सिस्टम। क्यों? क्योंकि एयर टाइट चैम्बर से ही वहां मेंशन कर देंगे, पॉइंट टू बी नोटेड, थैंक्स टू द स्पेशल एनाटॉमी द स्केलेटन सिस्टम ऑफर्स अलॉन्ग विथ इंटरकोस्टल मसल्स जो रिब्स के बीच होते हैं टुगेदर अलॉन्ग विथ डायफ्राम, तब जाके अल्टीमेटली रिब केज ऊपर नीचे चारों तरफ से साइड वॉल लेटरली रूफ फ्लोर हर जगह से बनता है एयर टाइट, एंड एयर टाइट चैम्बर वहां पर लिखेंगे हम लोग ऑफर्स नेगेटिव प्रेशर ब्रीदिंग, ऑफर्स ह्यूमन परफॉर्म नेगेटिव प्रेशर ब्रीदिंग। क्या होता है नेगेटिव प्रेशर ब्रीदिंग, वो साबित तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में होगा लेकिन आज इस चैप्टर को पढ़ते हुए वो क्वेश्चन की तैयारी हो गई कि हाँ रिब केज अपने खास एनाटॉमी की वजह से एयर टाइट बनता है और एयर टाइट चैम्बर के वजह से ही इंसान अपना ब्रीदिंग मैकेनिज्म जो फिजिकल एक्शन है रेस्पिरेशन का वो परफॉर्म जो दो स्टेप में करते हैं इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन, उस दौरान जिस तरह से गैस का एक्सचेंज होता है उसके लिए अंदर ही अंदर है ना लाप्लेस लॉ, कौन सा लॉ, फिजिक्स में पढ़ोगे आप लोग, लाप्लेस लॉ फॉलो करते हुए अंदर नेगेटिव प्रेशर ब्रीदिंग क्रिएट होता है। क्या क्रिएट होता है तो देखेंगे, वो प्रूफ तो उस चैप्टर में होगा, यहां से कनेक्ट करते हुए यहां तक पहले लिख लिया सबने, सो लेट्स बिगिन रिगार्डिंग स्कल। Characteristics. So I'm going to list down those characteristics around 15 points मैं स्कल पर लिखवाऊंगा और अटमोस्ट उसके बाहर कोई क्वेश्चन नहीं जाएगा, मतलब वो 15 पॉइंट टिप ऑफ टंग आज के बाद से लेके एग्जाम तक आपको एज सच याद रहना चाहिए, मतलब इस पूरे चैप्टर से आज के बाद ये ध्यान रखना चाहिए एक क्वेश्चन आ रहा है बुरे से बुरा है ना, प्रिपेयर द बेस्ट एंड रेडी फॉर द वर्स्ट, किसी भी टॉपिक को लेके आप अपने बेस्ट आर्ट पे रहो और सबसे बुरा क्या हो सकता है, क्वेश्चन ही नहीं आया कुछ और जो आया भी वो तुम्हें याद नहीं आ रहा उसका आंसर क्या है, दैट्स एन अनदर पार्ट ऑफ लाइफ है ना, हम उसको सोच के थोड़ी तैयारी करते हैं। मैं कहना ये चाह रहा था कि आज के बाद आप ये 15 पॉइंट्स याद रखेंगे एंड इफ यू गो थ्रू एनी बुक इसके बाहर कोई क्वेश्चन नहीं होगा, टेक्निकली आपको इतना पता होना चाहिए, है तो और भी बहुत सारी बात है बट दैट्स नॉट योर कोर्स लेवल, एनसीईआरटी में तो उतना भी नहीं लिखा है, अरे आ रहा है समझ में, हाँ लेकिन उसने बस हिंट कर दिया है जिसको समझ लेना होगा कि वो ये कहना चाह रहा है, उसी तो हमें साबित करना है, फॉर दैट लेट अस गो थ्रू द प्रेजेंटेशन। अब एनसीईआरटी में भी स्कल बना हुआ है,
So now human skull being characterized first of all by two regions, है ना, मैं उसका भी एक टेबल बनाऊंगा स्कल का बोन्स के बारे में, लेकिन पहले डायग्रामेटिकली कुछ बातें यहां पर मैं लेबलिंग कर लें और टिप ऑफ टंग वो याद हो जाना चाहिए पहले, देन वी विल एलुसिडेट ऑल द कैरेक्टरिस्टिक्स रिगार्डिंग ह्यूमन स्कल. तो दिस इज अ साइड व्यू ऑफ ह्यूमन स्कल वेयर यू कुड एक्सपीरियंस. द होल ह्यूमन स्कल is first of all anatomically itself divided into two prime regions. Those are respectively cranium and the facial region. Cranium and facial region. Now, cranium region is characterized by presence of 8 bones. Cranium region mein 8 bones involved hai, and those are respectively frontal, parietal, occipital, and temporal. They have been named as such due to their position along with the lobes of the brain. Human brain ke cerebrum ke jo lobes hai, corresponding area ko wo cover karte hai. Accordingly in bones ko bhi wahi naam diya gaya. Finally, sphenoid aur gaur kariyega, ye jo bone hai, ye ra eye orbit. This is eye orbit. We'll talk about eye orbit made by fusion of 5 bones of the skull. But how many from cranium region and how from facial region, wo mention karna hai. Yehi to yaad rakhna hai. Correct or incorrect. Ki human skull ke eye orbit is a bony structure made by fusion of 3 bones, 5 bones, 2 bones, 5. 5 may be kitne bones from cranium region, kitne from? So, this is ethmoid. ये रहा ethmoid. तो point to be noted, cranium is made up of total how many types of bone? 6. But number 8. यानी जरूर कुछ paired और कुछ unpaired होंगे. मैं listing कर दूंगा अभी. अभी पहले diagram से समझ लीजिए. S stands for sphenoid. Ethmoid यहाँ मैंने लिख दिया ये. Frontal, parietal, temporal and occipital. आ रहा है सबको समझ में? Now come to the facial region. Facial region में मैं green color से marking कर रहा हूं. यानि blue से जितने marking है वो cranium region है और red से जितने mark, sorry, green से जो marking है वो सारे cranium region के है. फिलहाल ये रहा nasal bone. ठीक है, फिर ये जो बोन है यहां पर लैक्राइमल, और ये बोन अंदर ही अंदर स्पिनोइड का ही दिख रहा है, अंदर ही अंदर ये स्पिनोइड का होता है और जाइगोमेटिक के फ्यूजन से ये वाला एरिया है. ठीक है ना, तो लैक्राइमल, इथमोइड, स्पिनोइड, जिनमें से नसल लैक्राइमल फेशियल रीजन में है. और ये एरिया क्यों ऐसा है? क्योंकि इफ आई मेक यू टू रिमेंबर, लेट मी कंप्लीट इट. नसल सेप्टम, कुछ याद आया? दिस इज नसल सेप्टम, हायलिन कार्टिलेज. और फाइनली this is the tip of nose made up of elastic cartilage. Revision ho raha hai kyunki mujhe to sath sath ye bhi prove karna hai na. Yes, truly the whole human skeleton area wise is made up of both bones and few. You are experiencing that. To yahan tak bony hai nasal bone, thereafter it is the nasal septum which is hard and pliable, that is made up of hyaline cartilage followed by tip of nose made up of elastic cartilage. Okay,
नेक्स्ट मैक्सिले, मैंडिबल, जाइगोमैटिक। तो नसल बोन, लेक्राइमल, जाइगोमैटिक, मैंडिबल, मैक्सिले, जो कि फेशियल रीजन में विजिबल मतलब दिख रहा है बाहर से। इसके अलावा भी पैलेंटाइन बोन होता है, नसल कॉन्के और वोमर, तीन बोन्स हैं जो इस व्यू से नहीं दिखेगा। इफ वी मेक इस मैंडिबल को हटाएंगे, इस मैंडिबल को हटा के अगर हम इस स्कल को नीचे से फ्रॉम इट्स लोअर पॉइंट ऐसे देखेंगे, अरे ऐसे नहीं मतलब किसी के सर को निकाल के ऐसे देखा जाए तब वो बोन्स दिखेंगे, है ना। इट इज नॉट पॉसिबल टू मेक यू अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस व्यू एनाटॉमिकली। तो जो भी बाकी मैंने तीन नाम लिए, वोमर, नसल कॉन्के एंड पैलेंटाइन, है ना, वो अंदर की तरफ होते हैं जो इस व्यू से नहीं दिख सकते। मैं लिस्टिंग में बस उनके नाम मेंशन कर दूंगा पेयर्ड और अनपेयर्ड कैटेगरी में। फिलहाल एनसीईआरटी बेस्ड पूरे स्कल का क्रेनियम और फेशियल रीजन कैरेक्टराइज्ड बाय सम बोनी पार्ट्स। यहां के बोन्स सारे इररेगुलर शेप में आएंगे और यहां के सारे एग्जांपल फ्लैट बोन्स। अब आ रहा है समझ में कैसे पढ़ाई करनी है एवरीवन, और रटना नहीं है, शुड बी सिंक्रोनाइज्ड विद योर कॉन्सेप्ट्स जो आपने हिस्टोलॉजी पढ़ते हुए समझ लिया था कि बोन्स आर कैटेगराइज्ड ऑन द बेसिस ऑफ शेप एंड साइज, ऑन द बेसिस ऑफ फॉर्मेशन एंड एट लास्ट हिस्टोलॉजिकल माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर, लेमेलार। ऑल बोन्स आर इंडीड लेमेलार। So we are today have started with the first part of human skeleton that is characterized as axial skeleton. Uska pehla hissa head region ka skull. Human skull is characterized anatomically by itself two region, the area covering the brain as a box, protective covering, ek shell ki tarah cranium kehte hain, brain box. Jo ki total 6 tarah ki haddiya, 6 types. Kitne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. लेकिन टोटल 8। और यहां इस रीजन में आते हैं फेशियल रीजन में कितने आते हैं, 14 बोन्स। हाउ मेनी बोन्स, तो 14 प्लस 8 22। स्कल इज मेड अप ऑफ एक्चुअली हाउ मेनी बोन्स, 22। एंड इन स्कल रीजन हाउ मेनी बोन्स प्रेजेंट, 29। स्कल रीजन में यानी बाकी 7 हड्डियां इंक्लूडेड हैं, स्कल एरिया में मौजूद है, इसलिए उनको इंक्लूड किया जाता है, ऐड नहीं किया जाता। ऐड तो वही हड्डियां होंगी जो आपस में फ्यूज होकर, क्या होकर, बाय डिफरेंट वेज दे फ्यूज टू फॉर्म व्हाट, स्कल। एंड दोज आर 22 बोन्स, 8 इन क्रेनियम, 14 इन फेशियल। अच्छा, अब क्रेनियम रीजन में आते हैं, व्हाट दीज स्ट्रक्चर्स आर, ये जो दीज आर जॉइंट्स, दे आर कैरेक्टराइज्ड एज फिक्स्ड जॉइंट कॉल्ड सूचर्स। फिक्स्ड जॉइंट है और यहां भरा रहता है व्हाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू। क्या भरा रहता है, देखो हो गया साथ में हिस्टोलॉजिकल क्वेश्चन। Sutures are example of fixed joint present in the cranium region, joining all the 8 cranial bones by different dimensions, aju baju upar niche side se, and those sutures are named accordingly. Ek suture yahan bhi hota hai jo do parietal ko jodta hai, to unko samajhne ke liye diagram hi alag hoga. Suppose you are made to view the skull टॉप व्यू, क्या है ये नाक की हड्डी है, रेफरेंस आ रहा है समझ में, व्हाट दीज आर सूचर्स, फ्रंटल, टेम्पोरल, ऑसिपिटल, पैराइटल, यानी आउट ऑफ 8 बोन्स
टू आर पेयर्ड, टू आर, देखो ये सब मैं लाइन से लिखवा दूं और रटने वाली बात हो गई, समझ में कुछ आ रहा, रटे जा रहे हैं। और एक होता है ना कि समझ लिया आपने, अब फिर आप लिखते हुए बस रिविजन हो गया एक बार, यहां ये सब बातें सही है, ऑल द गिवन स्टेटमेंट्स आर करेक्ट रिगार्डिंग द असेंबली फॉर्मेशन ऑफ अ स्कल, स्केलेटन ऑफ हेड रीजन इन ह्यूमन बॉडी। आप गिनो ना यहां पर कितने हैं टोटल, सिक्स, टू टू फोर फाइव सिक्स, और बाकी दो कौन है। अब आप कहोगे सर इथमोइड एक इस तरफ है एक इस तरफ है, अंदर ही अंदर इथमोइड एक सिंगल पीस बोन है, स्पिनोइड यहां से शुरू होकर अंदर बटरफ्लाई शेप्ड हड्डी पूरा अंदर गया। अब कुछ चीजें ऐसी हैं प्रैक्टिकल की वही है, अब मैं यहाँ एमबीबीएस फर्स्ट ईयर एनाटॉमी थोड़ी पढ़ा रहा हूं, अरे मेरी बात आ रही समझ में, कि पूरा स्कल खोल के दिखा दिए, लो मेरा ही देख लो अरे कुछ आ रहा है समझ में, यू हैव टू इंक्रीज एंड मेंटेन योर सम स्टेट ऑफ इमेजिनेशन, डे वन से मैं कह रहा हूं, सबको ये आ रहा है समझ में। तो दीज आर सूचर्स एंड दीज आर रिस्पेक्टिवली नेम्ड एज, लैम्डोइडल सूचर जो फ्रंटल और पैराइटल को जोड़ता है, कोरोनरी सूचर जो टेम्पोरल और पैराइटल को जोड़ता है, सेजिटल सूचर, चार सूचर्स होते हैं लैम्डोइडल, कोरोनरी, बीच में ये पैराइटल, स्क्वायर मसल सूचर जो कि पैराइटल और ऑसिपिटल को जोड़ रहा है। देर आर फोर टाइप्स ऑफ सूचर्स, फ्रंटल पैराइटल को जोड़ने वाला कौन लैम्डोइडल, टेम्पोरल पैराइटल को जोड़ने वाला कौन कोरोनरी, ये भी होगा ये भी होगा, और सेजिटल मतलब पैराइटल पैराइटल को जोड़ने वाला, यानी यहां भी एक सूचर होगा इस लंबाई में यहां से लेके यहां तक ऊपर, जो इस व्यू से तो नहीं समझ में आएगा इसलिए मैंने ये वाला डायग्राम बनाया। गाल की हड्डी यहां से कर्व की तरह जाता है जाइगोमैटिक, ठीक है ना, मैक्सिले, अपर जॉ, मैंडिबल, लोअर जॉ, ये दो होते हैं, ये दो होते हैं, ऑल आर पेयर्ड, ये सब पेयर्ड है। द ओनली अनपेयर्ड बोन इन फेशियल रीजन आर मैंडिबल एंड वोमर, मैंडिबल एंड, वो तो एक टेबल बना दूंगा उससे सब याद हो जाएगा, याद रखना है आपको, क्योंकि यू नेवर नो कि करेक्ट इनकरेक्ट पैटर्न में ये सारे जो फंडामेंटल्स हैं फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ, तो अचानक क्या होगा, इजी क्वेश्चन, जस्ट आपको एक जीके बेस्ड पता नहीं है, यू कांट आंसर अकॉर्डिंगली क्योंकि यू आर नॉट एश्योर। वैसे तो तुम पढ़ के गए एनसीईआरटी कोर्स, तुम्हें पता है स्केलेटन सिस्टम अच्छे से पढ़ा था, यू आर वेल एश्योर्ड कॉन्फिडेंट अबाउट द टॉपिक, और एक ही क्वेश्चन आ गया कुछ इस तरह से आ गया कि वो सही गलत तुम तय नहीं कर पा रहे हो, तो ऐसा सिचुएशन तो होनी नहीं चाहिए, then you are out of the competition from day one if you have a that state of mind। तो इन चीजों को, यही examination skills होते हैं, सिर्फ पढ़ाई करने से नहीं होगा, आपको साथ ही साथ ये plan कर लेना है कि हम कैसे और क्यों पढ़ रहे हैं, ऐसा दिमाग में वो भी planning चलनी चाहिए। तो ठीक है, हम बात कर रहे थे skull के बारे में और एक in general ये बातें सामने आई। Rest, next important component point is जो temporal bone होता है, temporal bone में ओपनिंग्स होते हैं, ऐसे एक ओपनिंग दिखाया जा रहा है जो दोनों तरफ, यहां एक तरफ से यहां एक ओपनिंग दिखा रहे हैं और यहां, उसको मैं शेडिंग कर दे रहा हूं ओपनिंग, एंड दोज ओपनिंग्स आर नन बट सिंपली दे आर नोन एज ऑडिटरी मेटस, क्या कहते हैं उन्हें, वाई सो, फॉर पैसेज ऑफ ऑडिटरी कैनाल, पैसेज ऑफ, क्योंकि यहां से क्या होगा, पिन्ना, ईयर विल स्टार्ट एक्सटर्नल, उसका ऑडिटरी कैनाल अंदर जाएगा, और ये टेम्पोरल बोन पूरे ऑडिटरी कैनाल और पूरे हमारे ईयर को कैप्सूल की तरह ढाक लेता है, द टेम्पोरल बोन पूरे इंटरनल ईयर को ढाक लेता है, उसी को ही बोनी लेबरिंथ कहते हैं, क्या कहते हैं, बोनी लेबरिंथ, बात करेंगे हम लोग चैप्टर नर्वस सिस्टम सेंस ऑर्गन ईयर का डायग्राम पढ़ेंगे।
कहने का मतलब है दैट इज ऑडिटरी मेटस. उसी तरह से जो ऑसिपिटल बोन है, कौन सा बोन है, ऑसिपिटल बोन के यहां पर भी एक ओपनिंग होता है लार्ज. ये स्मॉल ओपनिंग है और ये थोड़ा लार्ज. द लार्ज ओपनिंग या लार्जेस्ट ओपनिंग इनसाइड, दो ही तो ओपनिंग होते हैं, ऑडिटरी मेटस पेयर्ड और एक सिंगल लार्ज ओपनिंग जिसे कहते हैं फोरामेन मैग्नम. क्या कहते हैं? सो थ्रू आउट बायोलॉजी स्पेशली इन जूलॉजी डिफरेंट सिस्टम्स पढ़ते हुए, टेक्सोनॉमी पढ़ते हुए, यू विल कम अक्रॉस डिफरेंट सच टर्म्स जहां ये फोरामेन वर्ड, स्केलेटन सिस्टम में फोरामेन मैग्नम, ऑब्टुरेटर फोरामेन. एक क्वेश्चन ऐसे प्लान कर लो, आप सारे फोरामेंस के नाम लिखे हैं बगल से कहां पाया जाता है, एग्जाम्पल और रिमार्क. रिमार्क मतलब उस ओपनिंग, उस छेद का क्या सिग्निफिकेंस है शरीर में. अब वो बॉडी के किसी ऑर्गन में हो, स्केलेटन में हो, कहीं भी हो, ब्रेन में भी पाया जाता है फोरामेन लश्का, फोरामेन मोनरो, फोरामेन मेजिंडी, हार्ट में पाया जाता है फोरामेन ओवेल. सबको मेरी बात आ रही है समझ में? अचानक ये दिस इज एप्टीट्यूड पैटर्न. अगर मैंने पहले दिन आपको बिना कुछ पढ़ाया, सिर्फ मैंने आपके साथ डिस्कस किया था क्वेश्चन पैटर्न्स, एग्जाम फॉर्मेट, डे वन से ही तैयार हो जाना चाहिए कि ऑल ओवर कोर्स पढ़ने के बाद 15-16 पैटर्न से एमसीक्यूज आते हैं, तो फिलहाल किसी भी चैप्टर को डील करते समय वो पैटर्न्स ऑफ क्वेश्चन कवर हो रहे हैं कि नहीं. तो इन्हीं को सब्जेक्ट के एप्टीट्यूड पैटर्न कहते हैं. कि आपने एक जनरल पढ़ रखा है, जीके बेस्ड क्वेश्चन, सारे फोरामेंस के नाम लिखे हुए हैं, उनका एग्जाम्पल कहां पाया जाता है, और रिमार्क में फंक्शन मतलब उस स्टेटमेंट पढ़ के कि हाँ फोरामेन मैग्नम इट इज द पैसेज फॉर सीएसएफ इन ब्रेन. गलत. यस इट इज अ ओपनिंग पैसेज फॉर समथिंग, बट पैसेज ऑफ स्पाइनल कॉर्ड है ना, फ्रॉम द हेड रीजन इन टू द बॉडी ट्रंक. अरे यस और नो? तो सामने डायग्राम बना हुआ है, सबको आ रही मेरी बात समझ में? खुद ही खुद क्वेश्चन बनाओ, बुक्स देखने की जरूरत ना पड़े एक समय के बाद, बस प्रैक्टिस बुकलेट जब मिलेगा पढ़ते रहना, प्रैक्टिस करते रहना. लेकिन उसके पहले सब्जेक्ट स्ट्रांग होना चाहिए. ऑब्जेक्टिव तो कर ही लोगे एक दिन, वो करने में ज्यादा टाइम नहीं लगता, लेकिन करने में टाइम इसलिए लग जाता है, स्किल नहीं आने पे वो टाइम लग जाता है, नहीं तो वो तो फिर फटाफट बनेगा. पहले सब्जेक्टिव कंटेंट्स दिमाग में अच्छे से याद हो जाना चाहिए. So that's about all regarding skull in general. Diagrammatically मैंने प्रूव किया. और एक लास्ट चीज मैं जो इसमें ऐड करना चाहूंगा, क्योंकि पहला ही स्टेटमेंट लिखवाऊंगा, द स्कल एज अ हार्डेस्ट डेंसेस्ट पार्ट ऑफ कंप्लीट, सबसे हार्डेस्ट और डेंस, घना और जो है ताकतवर हिस्सा है पूरे स्केलेटन में, है ना. आए दिन आप इधर उधर अननोइंगली किसी भी तरह के जर्क और टकरा जाते हैं, बट मोर और ऑफनली भी अक्सर क्या हो जाता है, हम बच जाते हैं. वो तो बहुत सीवियर, मतलब सोचो स्कल टूट जाए तो सीरियसली द बॉडी हैज एनकाउंटर्ड व्हाट अ एक्सीडेंटल सिचुएशन. और वो एक बार फूटा और जहां अंदर का सीएसएफ बाहर ऐसा बहा, भले ही आज मेडिकल साइंस इतना हायर साइड है, फर्स्ट एड मिल गया तुरंत, किसी तरह से जान बची हुई है ना, होता है कभी कभी, ले तो गए, ऑपरेशन भी कर दिया, इरिगेशन वाटर पंप कर करके साफ वाफ करके, लेकिन फिर 10वें दिन कोमा में चले गए और फाइनली डेड. द रीजन इज जब हम ब्रेन पढ़ेंगे मेनिंजेस क्या करते हैं, दोज आर द अल्टीमेट लेयर ऑफरिंग द बेस्ट फाइनेस्ट नेचुरल स्टेरिलाइजेशन. वो एक बार खुल गया और सीएसएफ बाहर, सीएसएफ नर्वाइन टॉनिक. सीएसएफ क्या होता है? नर्वाइन टॉनिक. बॉडी के जितने अलग अलग तरह के बॉडी फ्लूइड्स है, ब्लड, लिम्फ, सिनोवियल फ्लूइड, सेरिब्रोस्पाइनल, सारे बॉडी के फ्लूइड्स की कॉम्पोजिशन 24 घंटे में कम ज्यादा चेंज होते रहते हैं, लेकिन सीएसएफ कभी भी चेंज नहीं होता. उसकी कॉम्पोजिशन बिल्कुल एज सच, उसमें ना पीएच चेंज होगा ना कुछ होगा. ब्लड अक्सर खाना खाओगे पीएच चेंज हो ही जाएगा फॉर अ वाइल, फॉर अ नेक्स्ट हाफ एन आवर, फिर वो धीरे धीरे मेटाबॉलिज्म से धीरे धीरे मेंटेन होता है कोई ना कोई, लेकिन सीएसएफ नहीं चेंज कर सकता, वो बिल्कुल प्योर है. उसकी कंपोजिशन में किसी भी तरह का इनफिल्ट्रेशन, घुसपैठ नहीं हो सकता थैंक्स टू ब्लड ब्रेन बैरियर. क्या होता है? तो मेनिंजेस बनाते हैं ब्लड ब्रेन बैरियर, किसी भी तरह टॉक्सिकेशन नहीं होना चाहिए. तो एक्सीडेंट्स में होते हैं तो वह अंदर फंगस, क्योंकि जहां एक्सीडेंट हुआ धूल मिट्टी में वह अंदर चला गया होगा, डॉक्टर ने तो ऑपरेशन करके साफ करके पैक कर दिया, लेकिन एक भी वहां माइन्यूट पार्टिकल छूट गया अंदर, किसी भी तरह का इन्फेक्शियस फंगल ग्रोथ क्या हो जाता है अंदर, फंगल ग्रोथ, जिससे बॉडी कोलैप्स होके व्यक्ति जो है फाइनली सरेंडर्ड.
पॉइंट टू बी नोटेड. अब मैं जो आपके साथ बात करने जा रहा हूं, क्योंकि पहला स्टेटमेंट आप लिखोगे, स्कल इज द डेंसेस्ट हार्डेस्ट हैवी पार्ट ऑफ ह्यूमन स्केलेटन. तो इतना भारी स्कल, स्कल अगर भारी है, डेंस है, स्ट्रॉन्ग है, तो स्कल जैसे भारी स्ट्रक्चर को हम दिन भर उठाए, 24 घंटे हमारा हेड को इरेक्ट पोस्चर में, हेड को ऊपर है ना, कितने देर ऐसे घूमते हो, है ना, फॉर अ वाइल, और है ना स्ट्रेस और एक फटीग कंडीशन आता है कभी दिन भर में, तो ऐसा ऐसा कर लेते 5 मिनट, यू टेक अ नैप, पावर नैप, फिर अगले 5 मिनट बाद आप फिर गर्दन सीधे रहते हैं ना, वो अलग बात है, कुछ लोगों का गर्दन टेढ़ा रहता है, मतलब वो तो उनके एट्रीब्यूट्स हैं, वो बोलते ना कि देखो गर्दन ही टेढ़ा, इससे बात ही मत करो, दैट्स अ डिफरेंट थिंग, बट आई एम टॉकिंग अबाउट इन जनरल दोस पीपल, मोस्ट ऑफ वी आर मूविंग अराउंड हियर एंड देयर बाय कीपिंग अवर हेड अहेड, ऊपर ऐसा रखते हुए, हाउ इट्स कम पॉसिबल. और उसके भारीपन को हम अपने सर और उसमें मौजूद ब्रेन और सारे स्ट्रक्चर्स, कुछ तो किलो का वजन है ना, 2 किलो, अरे ये सर नो, 2-2.5 किलो का है, तो दिन भर ये जो 2.5 से 3 किलो का वजन आप मूव करके उठा के चलते हैं, एंड यू स्टिल डजंट हैव एन एक्सपीरियंस द एक्चुअल वेट ऑफ योर हेड. नाउ दिस इज द रीजनिंग क्वेश्चन. इतने देर जो मैं पढ़ा रहा था फैक्ट बेसिस क्वेश्चन थे, अब मैं आपको जो पढ़ा रहा हूं ये रीजनिंग क्वेश्चन है. द आंसर इज थैंक्स टू द प्रेजेंस ऑफ सम एयर फिल्ड कैविटीज, थैंक्स टू द प्रेजेंस ऑफ सम, पूरे स्कल रीजन में ये जो फ्रंटल एरिया है, बाकी डेंस है लेकिन यहां पर कैविटी रहता है, एयर फिल्ड कैविटी, साइनसिस कहते हैं इनको, क्या कहते हैं, फ्रंटल बोन में रहता है, इथामोइड में रहता है, मैक्सिले में रहता है, कहां रहता है, डायग्राम से मतलब, ठीक है, और अल्टीमेटली जाइगोमेटिक बोन यहां पर कहां पर रहता है, जाइगोमेटिक, इन तीनों में और जाइगोमेटिक में, यहां. सो दीज आर, मैं एक पे लेबलिंग कर रहा हूं, साइनसिस, और साइनसिस के अंदर हवा भरा रहने से दो फंक्शन एग्जीक्यूट करने में आसानी होती है. नंबर 1 प्राइमरी फंक्शन क्या है, कि इनमें हवा भरे रहने से हेड जैसे भारी स्केलेटन स्ट्रक्चर को बायोन्सी मिलता है. क्या मिलता है, बायोन्सी इन एयर, बायोन्सी ऑपरेट्स इन 2 प्लेस, एयर एंड वाटर, एक फ्लाइट अडेप्टेशन के लिए चाहिए और दूसरा स्विमिंग. अरे यस और नो, आगे ना फिजिक्स पे आर्किमिडीज प्रिंसिपल फॉलो होगा. तो थैंक्स टू द एयर फिल्ड कैविटीज कॉल्ड साइनसिस इन दोज बोनी पार्ट्स ऑफ द स्कल, दे आर कॉल्ड साइनसिस, एयर फिल्ड कैविटीज, जो पूरे स्कल में किन किन हड्डियों में होता है वो मैंने डायग्राम में डिपिक्ट कर दिया है. आज आपको एरिया पता है कौन सा हड्डी किस नाम से जाना था, उनमें छोटे छोटे एयर फिल्ड कैविटीज होते हैं. अब हवा भरे रहने से हल्कापन आता है और एक्चुअल जो वजन है वो हम बर्दाश्त नहीं, मतलब हमें महसूस नहीं होता है, ये बोलना ठीक रहेगा. नंबर 1 ये उसका फायदा है. दूसरा, इनके वजह से क्या होगा, द मोमेंट वी प्रोड्यूस साउंड, वोकल कॉर्ड से जो साउंड जनरेट होता है, ठीक है, वो साउंड जाके पैलेंटाइन कहां टकराता है, यहां अंदर पैलेंटाइन बोन होगा ना ऊपर वोकल कैविटी में, उस पर टकराता है, इधर इधर साउंड कंट्रोल होता है, तो टकरा के रेजोनेंस क्रिएट होता है. क्या क्रिएट होता है, अरे ढोल में देखा है ना, अंदर हॉलो होता है, टाइट करके उसको बजाएंगे, दोनों तरफ से प्रेशर बराबर होगा तभी तो बजेगा. अरे यस और नो, देन ओनली यू कैन प्ले. अब मैं तो सिर्फ एक लेमैन एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं. नाउ दैट हैज गॉट अ साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन इन टर्म्स ऑफ योर फिजिकल प्रॉपर्टीज, व्हाट एक्चुअली ऑपरेट, यस और नो. तो वो जो ढोल के उस थाप को टाइट क्यों किया जाता है, टू मेंटेन द प्रेशर इनर एंड आउटर इक्वल, तब वो मेम्ब्रेन है ना स्ट्रेच रहेगा एंड विल जनरेट पिच, विल जनरेट, और उस पिच से ही तो साउंड की क्वालिटी आती है. आपने देखा होगा जो हुएवर द एक्सपर्ट, जो ढोलकी है, जो बजाता है, जो इसको प्ले करना आता है, या ऐसा कोई भी इंस्ट्रूमेंट, वो क्या करता है, उसको अक्सर जो है जैसे ही उसका काम हो जाता है उसको ढीले करके, नहीं तो हमेशा टाइट रहेगा तो भी खराब हो जाएगा. जैसे काम हो गया उसको ढीला करके छोड़ देते हैं, जैसे ही बजाने आया फिर उसको एक प्रॉपर टाइट करके बजा बजा के देखते हैं पिच. अब वो अपने एक्सपीरियंस से कि हाँ थाप देने पे सही आवाज आ रहा है कि नहीं, यस और नो.
तो वैसे ही नेचर ने ये कंस्ट्रक्शन किया है टू जनरेट अ गुड रेजोनेंस विच विल डिसाइड द साउंड क्वालिटी विच विल डिसाइड द एंड थैंक्स टू द साइनसेस और यही साइनसेस ड्यू टू इन्फेक्शन एंड अदर क्रोनिक डिजीजेस इफ गेट फिल्ड विथ म्यूकस कफ एंड कोल्ड कफ एंड कोल्ड होता है आवाज कैसी भारी हो जाती है ना ऐसा कहते ना ढंग से बात कर कैसे नाक से बात कर रहा है अरे यस और नो तो एवरी वन ऑफ हैज एक्सपीरियंस सच सिचुएशन इन आवर लाइफ टिल डेट यस और नो कफ एंड कोल्ड में आवाज की क्वालिटी क्यों चेंज हो जाती है क्योंकि दीज साइनसेस गेट फिल्ड विथ म्यूकस एंड रिजल्टेंट वो रेजोनेंस क्रिएट नहीं होता है ना टकरा के वही एब्जॉर्ब हो जाता है और रिजल्टेंट यू हैव टू मोर एफर्ट एक एफर्टलेस बात करना और एक एफर्ट के साथ फिर बात करना पड़ता है क्योंकि आवाज में भारीपन है ना डिस्टर्बेंस आने लगता है यस और नो सो दीज आर अल्टीमेट एक्सप्लेनेशन रिगार्डिंग ह्यूमन स्कल और अब मैं यही सारी बातों को और कुछ ऐसी बातें जो यहाँ तो मेंशन नहीं है लेकिन मैं लिखवाऊंगा और फिर सबसिक्वेंट डायग्राम के साथ बताऊंगा सबको आ रही मेरी बात समझ में मतलब आज क्लास एंड होते होते दिमाग में कि एक हिस्सा एक पैटर्न कवर हुआ क्वेश्चन का ह्यूमन स्केलेटन स्कल रीजन पे इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं जाएगा तो सबसे पहले मैं काम करता हूँ कैरेक्टरिस्टिक्स लिखा आपने मैं टेबल बना देता हूँ जरा और फिर मैं लिखवाता हूँ पॉइंट्स क्रेनियम में 8 बोन्स है 2 पेयर्ड है और 4 अनपेयर्ड पेयर्ड है पेराइटल एंड टेम्पोरल और अनपेयर्ड है फ्रंटल ऑसिपिटल इथामोइड स्पिनोइड उसी तरह से फेशियल अगेन 14 बोन्स बट अकर इन टू फॉर्म्स फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी लिस्ट द पेयर्ड वंस एंड अनपेयर्ड वंस पेयर्ड वंस में नसल लेक्राइमल पैलेंटाइन पैलेंटाइन के बाद मैक्सिले नसल कॉन्के जाइगोमैटिक चिक बोन जिसे हम कहते हैं गाल की हड्डी यहां से तो दीज सिक्स आर पेयर्ड यानी 12 हो गए और 12 प्लस 2 अनपेयर्ड वोमर एंड मैंडिबल वोमर एंड मैंडिबल
अच्छा जो मैंडिबल बोन है ना उसका ये जो इतना सा हिस्सा जो है ये यहां तक हड्डी है लेकिन यहां ये हायलिन कार्टिलेज का बना होता है, मर्केल्स कार्टिलेज कहते हैं। वंस अपॉन अ क्वेश्चन मैंडिबल का जो इतना सा लाइनिंग है बॉर्डर लाइनिंग जिसमें शॉकेट्स बनते हैं और टिथ यानी गम्स डेवलप होकर टिथ उन शॉकेट्स के अंदर जो है फिक्स होते हैं, इतना सा जो है कार्टिलेजनस होता है, इतनी सी लाइनिंग बॉर्डर लाइनिंग मर्केल्स कार्टिलेज कहते हैं। और ये भी रेड कलर से बना है क्योंकि वो हायलिन कार्टिलेज का बना होता है। So you could see at a glance, human skull characterized by total 29 bones, characterized by 29, not formed बोला है मैंने। Formed होगा तब 22, तब आपको सिर्फ ये दो add कर देना है। और inclusions के साथ skull region, head region, the skull includes how many bone? 29, जिसमें 7 यानी ear ossicles। Twin to three, where each set have malleus, incus, stapes, hyoid single bone, tongue bone. So, should I now continue dictating? सबने लिख लिया है, ये फ्लो चार्ट बना लिया सबने? तो कैरेक्टरिस्टिक्स का पहला स्टेटमेंट, स्कल इज द हार्डेस्ट एंड डेंसेस्ट पार्ट ऑफ ह्यूमन स्केलेटन। स्कल इज द हार्डेस्ट एंड डेंसेस्ट पार्ट ऑफ ह्यूमन स्केलेटन।
फिर लिखे हैं टेक्सोनॉमिकली एग्जिबिट क्रेनिएटा एंड गैनाथोस्टोम नेचर, टेक्सोनॉमिकली एग्जिबिट क्रेनिएटा एंड गैनाथोस्टोम नेचर, टेक्सोनॉमिकली एग्जिबिट क्रेनिएटा एंड गैनाथोस्टोम नेचर। दैट इज इसका क्या मतलब है, दैट इज कंटेन्स ब्रेन बॉक्स एंड जॉ बोन्स रिस्पेक्टिवली। क्रेनिएटा मतलब क्रेन ब्रेन बॉक्स होना, टेक्सोनॉमिकली एग्जिबिट क्रेनिएटा एंड गैनाथोस्टोम नेचर, दैट इज ब्रेन बॉक्स एंड जॉ बोन्स रिस्पेक्टिवली प्रेजेंट। इट इज द स्केलेटन ऑफ हेड रीजन मेड अप ऑफ It is the skeleton of head region made up of 22 bones and few cartilages. It is the skeleton. Skull is the skeleton of head region made up of 22 bones. Made up of? सबको आ रहा है समझ में? Skull को बनाने की बात आएगी तो total 29 में से 22 हड्डियां assemble होकर skull को बनाते हैं। फिर अंदर कुछ स्पेस क्रिएट होता है जिसमें बाकी 7 हड्डियां अपने आप को एकोमोडेट करते हैं और स्कल रीजन में इंक्लूड हो जाते हैं, वो मैं आगे लिखवाने वाला हूं। फिलहाल आपने ऐसा लिखा, स्कल इज द स्केलेटन ऑफ हेड रीजन मेड अप ऑफ 22 बोन्स एंड फ्यू, लिखा यहां तक। नेक्स्ट, द स्कल रीजन इंक्लूड टोटल 29 बोन्स। The skull region includes total 29 bones. देखा सबने यहां तक? ब्रैकेट में क्या लिखोगे? है ना, 6 eurocycles and 1 single hard bone, tongue bone. 6 eurocycles. And single tongue bone. अगला statement. Tongue bone is the only bone in skull region which is not attached by any other bone. Else, tongue bone is the only bone in skull region. Which is not attached to any other bone, else surrounded by muscles only. लिखा यहां तक? नेक्स्ट स्टेटमेंट, स्कल आर्टिकुलेट विथ वर्टिब्रल कॉलम, स्कल आर्टिकुलेट विथ वर्टिब्रल कॉलम, स्कल आर्टिकुलेट विथ वर्टिब्रल कॉलम बाय द हेल्प ऑफ एलेंटो ऑसिपिटल जॉइंट। द स्कल आर्टिकुलेट विथ द बैकबोन बाय द हेल्प ऑफ एलेंटो ऑसिपिटल जॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट, Moreover,
ह्यूमन स्कल पार्टिसिपेट इन टू टाइप ऑफ कैरेक्टरिस्टिक मूवमेंट, जॉइंट तो एक बनाता है जिसको एलेंटोसिपिटल जॉइंट मूवमेंट जॉइंट कहते हैं, लेकिन अल्टीमेटली पूरा स्कल जो है ह्यूमन स्कल पार्टिसिपेट इन टू कैरेक्टरिस्टिक पिकुलियर टाइप ऑफ मूवमेंट कॉमा दे आर यस जॉइंट, जिसको कौन रिप्रेजेंट करता है, यही जिसके बारे में अभी अभी आपने लिखा, यस जॉइंट ना लिख के यस मूवमेंट लिखिएगा, उस यस मूवमेंट को एलेंटोसिपिटल जॉइंट ही एकम्प्लिश करता है, लागू करवाता है, और दूसरा है नो मूवमेंट, नो मूवमेंट, और उसको अंजाम देता है पिवट जॉइंट। कौन सा जॉइंट, क्या है पिवट जॉइंट, किसके और किसके बीच बनता है, बात करेंगे, लेकिन अभी अभी आपके सामने एक स्टेटमेंट आया, यस ह्यूमन स्कल टुगेदर असेंबल आर्टिकुलेट अल्टीमेटली टू पार्टिसिपेट इन टू टाइप्स ऑफ मूवमेंट्स, यस मूवमेंट एंड नो मूवमेंट। यस मूवमेंट कौन एग्जिबिट करता है, यही जॉइंट जो कि स्कल और वर्टिब्रल कॉलम के बीच एक्चुअली पहले बनता है एलेंटोसिपिटल, और फिर फर्स्ट और सेकेंड वर्टिब्रे जो होते हैं एक्सिस एंड एटलस एंड एक्सिस, वो आपस में मिलके पूरे स्कल को इन्वॉल्व करते हुए कौन सा जॉइंट एग्जिबिट करते हैं, नो जॉइंट, नो मूवमेंट, कॉल्ड पिवट जॉइंट। लिखा सबने यहां तक, फिर लिखे एनाटॉमिकली स्कल इज डिवाइडेड इनटू टू रीजन्स, हाइफन देखे क्रेनियम नंबर टू फेशियल, क्रेनियम रीजन फेशियल रीजन, स्कल इज एनाटॉमिकली डिवाइडेड इंटू टू रीजन्स, क्रेनियम रीजन फेशियल रीजन, ठीक है, हेडिंग दीजिए क्रेनियम और फिर लिखना चालू करें। क्रेनियम, मेड अप ऑफ एट बोन्स विच आर जॉइंड बाय फिक्स्ड जॉइंट कॉल्ड सूचर्स, मेड अप ऑफ एट बोन्स विच आर जॉइंड बाय फिक्स्ड जॉइंट कॉल्ड सूचर्स। They form the brain box. अगला statement, they form the brain box. To protect and accommodate the brain. अगला स्टेटमेंट लिखें, अगला स्टेटमेंट ऐसे लिखेंगे, ह्यूमन स्कल कैरेक्टराइज्ड बाय प्रेजेंस ऑफ बोनी डिप्रेशन कॉल्ड आई ऑर्बिट, ह्यूमन स्कल इज कैरेक्टराइज्ड बाय प्रेजेंस ऑफ अ बोनी डिप्रेशन कॉल्ड आई ऑर्बिट। ब्रैकेट में अपेयर फिर पैराग्राफ चेंज करके लिखेंगे उसी के नीचे, ह्यूमन स्कल इज कैरेक्टराइज्ड बाय प्रेजेंस ऑफ अ बोनी डिप्रेशन कॉल्ड आई ऑर्बिट, आई शॉकेट,
ब्रैकेट में अ पेयर, पैराग्राफ चेंज करके लिखेंगे, ईच आई ऑर्बिट इज फॉर्म्ड बाय फ्यूजन ऑफ फाइव बोन्स, फ्यूजन ऑफ फाइव बोन्स. व्हाट दोज बोन्स आर, फ्रंटल, इथमोइड, लैक्राइमल, नसल एंड जाइगोमैटिक. यानी तीन फेशियल रीजन के हैं और दो क्रेनियम रीजन के. ये तो बस मेंशन कर दिया आपको मेन. ईच आई ऑर्बिट इटसेल्फ इज फॉर्म्ड बाय फ्यूजन ऑफ फाइव बोन्स, टू फ्रॉम क्रेनियम एंड थ्री फ्रॉम फेशियल रीजन. लिखा है यहां तक सबने? नेक्स्ट पॉइंट, द ह्यूमन स्कल एक्वायर बायोन्सी टू रेजिस्ट द हेवीनेस ऑफ इटसेल्फ ऑन बॉडी. द ह्यूमन स्कल acquires buoyancy against its weight on the body by presence of air filled cavities called sinuses. The human skull acquire buoyancy against its own weight on the body, on the body, by the presence of air filled cavities called sinuses. ब्रैकेट में लिखिएगा आगे इसी लाइन में, moreover sinuses helps to create resonance during sound production. Moreover, sinuses help to create resonance during sound production to determine sound quality. लिख लिया सबने यहां तक? नेक्स्ट, विद इन ह्यूमन स्कल देयर इज प्रेजेंस ऑफ टू टाइप्स ऑफ ओपनिंग, या एपर्चर्स लिख सकते हैं, टू टाइप्स ऑफ एपर्चर्स, एपर्चर्स, ए डबल पी आर टी यू आर आर ई एस, एपर्चर्स. Human skull is being characterized by presence of two types of apertures. Number one, small opening, auditory meatus, क्या लिखेंगे, one pair, और फिर hyphen देके लिखेंगे temporal bone. I repeat, human skull is characterized by presence of two types of apertures. Number one, small opening aperture. उनका नाम क्या है? Auditory meatus. One pair, दो होते हैं, दिख रहा है डायग्राम में, है ना? And वो कहाँ मौजूद होते हैं? Cranium के temporal bone में, इसलिए hyphen देके temporal bones. जबकि दूसरे में क्या लिखेंगे? Large opening, foramen magnum. है ना, सिंगल वन लिखे और हाइफन देखे ऑसिपिटल बोन, ऑसिपिटल बोन.
Next statement. Mandible is single and the only movable bone of human skull. क्योंकि बाकी तो सब फिक्स्ड है सूचर से सारे के सारे, खासकर क्रेनियम और ये सब रीजन. मैंडिबल इज द सिंगल बोन एंड सिंगल तो और भी है लेकिन ये केवल सिंगल है, पूरा एक सिंगल ऐसा पीस. जबकि मैक्सिले पेयर्ड होते हैं. मैक्सिले कैसे होते हैं? पेयर्ड, क्योंकि सामने यहां से आके जॉइंट बनता है, यहां से आता है यूं जॉइंट, तो वन टू. लेकिन मैंडिबल पूरा यहां से लेके यहां नीचे उतरता है. पॉइंट टू बी नोटेड, आपने ऐसा लिखा कि मैंडिबल इज सिंगल इन नंबर एंड द ओनली मूवेबल बोन, ओनली मूवेबल बोन इन ह्यूमन स्कल एग्जिबिटिंग हिंज जॉइंट. एग्जिबिटिंग हिंज जॉइंट है ना, हिंज जॉइंट बनाता है वो. लिखा सबने यहां तक? नेक्स्ट स्टेटमेंट, नेक्स्ट स्टेटमेंट. मैंडिबल एग्जिबिट क्रेनियोस्टाइलिक जॉ सस्पेंशन. मैंडिबल एग्जिबिट क्रेनियोस्टाइलिक जॉ सस्पेंशन. That is, being facial bone attached to cranial bone hyphen देके temporal, ये जाके यहां fuse होता है, यहां पर जाके ये जो temporal bone है. अब ये handmade diagram में थोड़ा नीचे इस तरफ बन गया, but actually originally वो यहां जाके fix होता है temporal bone के साथ. और temporal cranium तो craniostylic, उसका support लेके style यानी move करने के लिए. तो statement को गौर करिएगा कि मैंडिबल एग्जिबिट क्रेनियोस्टैलिक जॉ सस्पेंशन, हमारा मुंह खुलने का जो तरीका है, कि व्हाट डज इट मीन कि अपर जॉ फिक्स, नीचे का जॉ मूव करता है. ऐसा नहीं कि मुंह ऐसे खोल रहे तो ऐसे मेंढक की तरह. मेंढक में होता है ऑटोस्टैलिक, दोनों जबड़े ऊपर नीचे ऐसे खोलते हैं, है ना. हम लोग ऐसे मुंह करके बोले ये देखो सर ऊपर का भी तो खोल रहा. नहीं, चाहे ऐसे करे चाहे ऐसे करे, अब अपर जॉ इज फिक्स्ड, लोअर जॉ इज मूवेबल. This is called cranium and it is achieved by what? Where the mandible being facial bone and attached to cranium bone. Hyphen देखे कौन? Temporal. लिखा यहां तक? यहां तक सबने लिख लिया? Comma, semicolon देखे ऐसा? आगे लिखे? Semicolon देखे? The jaw movement is being limited by, मतलब support उसको एक level के बाद रिट्रैक्ट कर देना. ऐसा थोड़ी कि जबड़ा खुला खुला ही रह गया, खुल तो जाता है, रिट्रैक्ट कौन कराता है ऐसे करे वापस एक पॉइंट पे जाके, फिर वो अटक जाता है और वापस आया. समझ में? मतलब देयर आर सम पीपल दे हैव गॉट देयर फेशियल एक्सप्रेशन की है ना, कि टीवी देख रहे हैं क्या देख रहे हैं वो जाने, लेकिन मुंह खुला रह जाता है. But normally when we perform any type of jaw movement, automatically jaw retract in its position. While we open it, retract करता है. तो that's the significance of craniostatic jaw suspension. ये कैसे achieve होता है? तो attachment तो देख लिया क्यों वो कहलाता है ऐसा, but finally आगे आप लिख रहे हैं है ना, the jaw movement is being limited by, is being two processes. दोनों के नाम लिखा जाए, ये है स्टेलॉइड प्रोसेस. बस ये नाम पता होना चाहिए, स्टेलॉइड. आज के बाद कोरोनॉइड है ना, कोरोनरी प्रोसेस, कोरोइड प्रोसेस, एक्रोमियन प्रोसेस. देखो इसका डायरेक्ट क्वेश्चन थोड़ी आएगा, लेकिन कल ऑप्शंस में टर्म्स लिखे होंगे ना, और आपको जज करना पड़ेगा कि जैसे अभी कुछ एक क्लास बाद ही आप पहुंच जाओगे पेक्टोरल गर्डल पे. अगले क्लास, आज थोड़ा इस पर टाइम लग गया, दो तीन पॉइंट जो भी हो, अगले क्लास में एक साथ ईयर ऑफ साइकिल्स तुरंत आधे घंटे में खत्म हो जाएगा, क्योंकि यही सबसे थोड़ा सा डिटेल पार्ट है. बाकी ईयर ऑफ साइकिल्स, हायर्ड बोन, रिब्स, स्टर्नम और वर्टिब्रल कॉलम पे 10 पॉइंट्स लिखवाएंगे, हो गया. उससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा.
एक्सियल खत्म। लेकिन जैसे अपेंडिकुलर पे पहुंचेंगे गर्डल्स, पेक्टोरल गर्डल की बात आएगी, तो एनसीईआरटी में उसमें साफ साफ लिखा हुआ है ना, एक्रोमियन प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस? कोराकोइड प्रोसेस, और एक मेटाक्रोमियन भी होता है। तीन होते हैं, एनसीईआरटी में दो लिखे हुए हैं, मैं तीनों बता दूंगा, लेकिन दो बात। तो कल पेयर्स में ऐसे ऑप्शंस बने होंगे, मैं तुम्हें से पढ़ा भी नहीं रहा हूं, तुम्हें ये भी सिखा रहा हूं कि खुद ही खुद कैसे क्वेश्चन बना के प्लान करके पढ़ा जाता है। अरे आया समझ में? क्योंकि एक समय के बाद आई विल बी नो मोर विथ यू, कोर्स खत्म, टाटा बाय बाय। अरे आया समझ में? गलती से भी अपनी शक्ल यहां मत दिखाना अप्रैल के महीने में, सर रिविजन कर लें, सर कुछ कर लें, तो साल भर मजाक कर रहा हूं क्या तुम्हारे साथ? अब तो घर पे जाके सेल्फ स्टडी, ऐसे पढ़ाया गया था, ये सिखाया गया था, ये बताया गया था, क्वेश्चन हमने साल भर ऐसे लगाया, यहां गलती होती है मेरे से। द बेस्ट पर्सन टू जज द फॉल्ट्स एंड मिस्टेक्स यू योर सेल्फ, कोई दूसरा थोड़ी तुम्हें नुकसान और गलतियां निकालेगा, नहीं कर सकता कोई। सबको एक्चुअली अंदर से पता होता है कौन क्या है और व्हाट इज हिज और हर लिमिटेशंस, एम आई राइट और नॉट? तो ध्यान दीजिए आप बिल्कुल बातों को, मैं आपको क्यों ये सब बता रहा हूं। तो स्टेलॉइड प्रोसेस होता है, और एक होता है यहां पर कोरोनरी प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस? तो आज के बाद स्कल इज कैरेक्टराइज्ड बाय एक्रोमियन प्रोसेस, कोराकोइड प्रोसेस, फलाने, ऐसे कुछ प्रोसेसेस के नाम लिखे होंगे ऑप्शंस पे चार, तुम्हें तो तुरंत याद आना चाहिए स्टेलॉइड एंड कोरोनरी, क्योंकि इसके अलावा और कोई प्रोसेस होता ही नहीं है। लिख लिया यहां तक सबने, है ना? सो दैट्स ऑल अबाउट स्कल। आया समझ में? अगले क्लास में एट अ स्ट्रेच पूरा बाकी एक्सियल स्केलेटन जो भी लिस्टिंग होने किया था आज कवर हो जाएगा।